एक सुबह घने जंगल से आमों से भरी एक बैलगाड़ी गुजरती है। रास्ता खराब होने से एक कच्चा आम गिरकर मिट्टी में दब जाता है। शाम को हल्की बारिश होती है और ठंडी हवा आम को सुरक्षित रखती है। कुछ दिनों बाद वहाँ से एक छोटा हरा अंकुर निकलता है, लेकिन तेज धूप से वह मुरझाने लगता है। तभी जंगल का समझदार कछुआ तालाब से पानी लाकर रोज उस पौधे पे डालता है। चिड़ियाओं भी उसकी मदद करती हैं। धीरे धीरे पौधा बड़ा होकर एक सुंदर आम का पेड़ बन जाता है। उस पेड़ की छाया में जंगल के सभी जानवर आराम करते हैं और मीठे आम खाते हैं और उन लोगों के घर देने जाते हैं जिन्होंने इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब किया।